आज मैं डबल एक्सजी मुर्गे और मुर्गी लेकर आया हूँ, जिसको मैंने अपने शेड में छोड़ दिया है। ये यहाँ नए हैं इसलिए डर रहे हैं और बाहर नहीं जा रहे हैं। और ये हमारी कुड़ुक मुर्गी है जो अंडे पर बैठी है। अब मैं बाहर आ गया हूँ जहाँ हमने चूजे और मुर्गियों को दाना दे दिया है और सब वही खा रहे हैं। वो मुर्गियाँ बाहर नहीं आ रही है जिन्हें मैं कल लेकर आया था। हमारी कुड़ुक मुर्गी अंडों को छोड़कर बाहर आ रही है। बाहर आकर ये दाना चुगने लगी और हमारे सारे चूजे फ्रेश और एक्टिव हैं। इन चूजों को 2 दिन पहले मैंने दवा दिया था, जिसका वीडियो सब्सक्राइब बटन के नीचे क्लिक करके आप देख सकते हैं। हमारी कुड़ुक मुर्गी दाना चुगने के बाद अंदर चली गई और ये दोनों मुर्गे और मुर्गी अभी भी वही हैं और हमारी कुड़ुक मुर्गी फिर से अंडों पर जाकर बैठ गई। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।